एक पोएम तैयार की है, वो सबके सामने हमें पेश करनी है। अरे वाह, तो आइए दर्शकों सुनते हैं हमारी प्यारी सी टप्पू सेना की देशभक्ति की कविता। ये मेरे देश भारत की धरती है, ये सबसे है न्यारी प्यार की धरती है, ये ज्ञान विज्ञान की धरती है, सबका मंगल करती है, ये मेरे भारत देश की धरती है। मंदिर हो या मस्जिद हो या गुरुद्वारा हो या गिरजाघर हो या अग्यारी हो, हर धर्म के लोग यहाँ पर, हर जाति के लोग यहाँ पर, पहना वह है अलग अलग, भाषा बोली जाती है अलग अलग, फिर भी मिलजुल कर सब रहते हैं, सारे त्योहार एक साथ मनाते हैं। विविधता में एकता के दर्शन मेरे भारत में हो जाते हैं, हम सब है एक, ये मंत्र पूरी दुनिया को कहते हैं। ये मेरे देश भारत की धरती है, ये है सबसे न्यारी प्यार की धरती है। याद करो उन लम्हों को जब विदेशियों का हम पर राज था, तब भारत माँ की आंखों में आंसुओं का उबाल था, तब हर गांव गांव शहर शहर गली गली हर नुक्कड़ पर आजादी का नारा था, आजादी लेकर रहेंगे ऐसा सबने ठाना था। मेरे यारों भूल न जाना देश भक्तों की ये कहानी जो उनके लहू से रंगी थी, किसी ने खोया अपनों को, किसी ने कोई जवानी थी, ये आजादी जो हमें मिली है इसमें राष्ट्रभक्तों की कुर्बानी है, इस मिट्टी का तिलक लगाओ ये मिट्टी बलिदान की है, आओ भारत माता के चरणों में शीश झुकाए हम, आओ मिलकर साथ चले हम, भारत का गुणगान गाए हम, आओ हम सब रंग जाए एक रंग में, वो रंग हमारा तिरंगा हो, वो रंग हमारा तिरंगा हो, मेरे भारत में बसा ये मेरा गोकुल धाम है, गोकुल धाम है मिनी इंडिया, मेरे भारत की पहचान है, आओ हम सब मिलकर मनाएं आजादी का अमृत पर्व। ये मेरे देश भारत की धरती है, ये सबसे है न्यारी प्यार की धरती है, ये ज्ञान विज्ञान की धरती है, ये गीत संगीत की धरती है, ये सबका मंगल करती है, इस मिट्टी से लगाओ तिलक, ये धर्म की धरती है, ये ऋषि मुनियों की धरती है, ये मेरे देश भारत की धरती है। मित्रों, सभी देशवासियों को स्वाधीनता दिवस की ढेर सारी शुभकामनाएं। आज के दिन ईश्वर से यही प्रार्थना है कि हमारा देश सदैव सशक्त, शक्तिशाली, समृद्ध और स्वच्छ रहे। इस वक्त तो यहाँ पे बड़ी शांति लग रही है, लेकिन आप जानते ही हैं यहाँ पे शांति भाई जल बिना मछली नहीं रह सकती, ठीक वैसे हंगामे बिना गोकुल धाम नहीं रह सकता। यहाँ हंगामे तो होंगे, अब हंगामा क्या होगा और यहाँ किस तरह से कहानी में नए नए मोड़ आएंगे, ये जानने के लिए बस देखते रहिए तारक मेहता का उल्टा चश्मा, देखते रहिए, हंसते रहिए।